वालेकुम दोस्तों। 5 सितंबर के रोज़ सिंध की वेदर रिपोर्ट। यूँ तो दोस्तों सिंध के अंदर मज़ीद कुछ आने वाले दिनों के अंदर बारिश के अच्छे इम्कानात बनते नज़र आ रहे हैं, लेकिन सैलाब की सूरत हाल काफ़ी गंभीर है। तो हम आपको बताते हैं कि किन इलाकों में आज 5 सितंबर के रोज़ बारिश के अच्छे इम्कानात मौजूद हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं बदीन की। तो इंशाल्लाह बदीन के अंदर भी काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार और कहीं गरज चमक के साथ अच्छी बारिश की तवक्को है। उसके अलावा अगर हम आपको बताते चलें कि सिस्टम बाईपास होने के चांसेस वो भी मौजूद हैं इंशाल्लाह बदीन के अंदर। अगर हम बात करें ठट्ठा की, तो ठट्ठा में भी इंशाल्लाह डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार, कहीं गरज चमक के साथ अच्छी बारिश की तवक्को है। उसके अलावा अगर हम बात करें सिस्टम बाईपास होने के चांसेस की, तो वो भी काफ़ी हद तक मौजूद हैं इंशाल्लाह। अगर हम मिट्टी की बात करें तो मिट्टी के भी मुख्तलिफ़ इलाकों के अंदर इंशाल्लाह काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट्स हमें देखने को मिल रही हैं। कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार और कहीं गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। उसके अलावा सिस्टम बाईपास होने के चांसेस भी मौजूद हैं। सुबह सिंध के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पर लोकल डेवलपमेंट बनने के चांसेस मज़ीद भी मौजूद हैं इंशाल्लाह 5 सितंबर के रोज़ के हवाले से।